बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। परिंदे अल्लाह ताला की सबसे खूबसूरत क्रिएचर हैं। अगर इनके बारे में सोचा जाए तो ये पूरी कायनात की खूबसूरती हैं। बर्ड्स की खूबसूरत बोलियां हमें उनकी तरफ मुतवज्जो करती हैं और हम इन परिंदों से प्यार किए बगैर नहीं रह सकते। हम ये सोच भी नहीं सकते कि बज़ाहिर ये क्यूट और हार्मलेस नज़र आने वाले परिंदे कितने ख़तरनाक हो सकते हैं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको ख़तरनाक परिंदों के बारे में बताएंगे। नंबर 7, पिठोई। ये परिंदा इतना खूबसूरत है कि कोई भी इंसान इससे प्यार किए बगैर नहीं रह सकता, लेकिन बज़ाहिर ये खूबसूरत नज़र आने वाला परिंदा बहुत कम लोगों को पता है कि ये कितना ख़तरनाक है। ये दुनिया का वाहिद जहरीला परिंदा है। इसकी पूरी स्किन में जहर भरा होता है। ये जहर इसकी बॉडी पैदा नहीं करती, बल्कि ये जहरीले कीड़े मकोड़े खाने से पैदा होता है। ये न्यूट्रॉक्सिस बहुत डेंजरस होते हैं। ये परिंदा न्यू पापुआ गिनिया के जंगलों में पाया जाता है। इस परिंदे में दरअसल वही ज़ाहिर होता है जो गोल्डन पॉइजन डॉट फ्रॉग में भी पाया जाता है। ये शिकारी को बहुत जल्द शिकार बना लेता है। एक दफ़ा माहिरीन ने इसका गोश्त एक चूहे को खिलाया तो चूहा मर गया। इस बर्ड को पकड़ने से जलन और बेहोशी इंसान पर छा जाती है। अफ्रीकन वेल्चर। ये परिंदा इतना खौफनाक होता है कि इससे देखते ही हैबत छा जाती है। हैबत इसके चेहरे से टपकती है। ये ऐसा जानदार है जो पहले शिकार को मारता है, बाद में गोश्त खाता है। ये परिंदा साइज में बहुत बड़ा है। ये बर्ड जब अपने पर खोलता है तो उनकी चौड़ाई 9.6 फुट तक फैल जाती है। इसका जिस्म बहुत ताकतवर है। ये बहुत सेल्फिश परिंदा है। इससे अपनी नस्ल की भी परवाह नहीं होती। मुर्दार खाने की वजह से इससे हैबत टपकती है। अक्सर मज़ाहिब में मुर्दे को गोशा तन्हाई में रख दिया जाता है तो वहाँ वेल्चर आ जाते हैं और ये मुर्दा खाते हैं। ये बहुत लेजी बर्ड है। नंबर 5, रेड टेल्ड हॉक। ये परिंदा नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। इसका वज़न 4 पाउंड है। इसके विंग्स 38 इंच हैं। इसके पर चौड़े और टेल छोटी है। ये खुले मैदानों में रहता है। इसकी चोंच इसका बड़ा हथियार है। ये अचानक हमला करता है। ये ज़्यादातर चूहे खाता है। इसके अलावा लोमड़ी और बतखों को भी खा जाता है। ये अपने घोंसले की बहुत हिफाजत करता है। ये इंसानों को अपने घोंसले का दुश्मन समझता है। ये अपने तेज पंजों और अपनी मजबूत टांगों से शिकार को जल्द काबू कर लेता है। जो भी शिकार करता है इससे ज़ाया नहीं होने देता। ये बहुत एग्रेसिव बर्ड है। ये इंसान पर भी हमला कर देता है। ये नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। ये बहुत फियरलेस बर्ड है। नंबर 4, ईगल। ये परिंदा अपने से बड़े जानवरों पर हमला कर देता है, जैसे बकरी, लोमड़ी। यहाँ तक इंसान भी इससे महफूज नहीं। ये अपने शिकार को 5 किलोमीटर दूर से देखने की सलाहियत रखता है। पहाड़ी इलाकों में जहाँ भेड़ बकरियाँ पहाड़ों पर चढ़कर घास खा रही होती हैं, इन्हें भी नहीं छोड़ता। वो वज़नी भेड़ बकरियों को पहाड़ से नीचे गिराकर अपना शिकार हासिल कर लेता है। ईगल इंसानों के बच्चों पर भी हमला कर देता है। खुले मैदानों या पार्क वगैरह में ये बच्चों को उठा लेते हैं। इस वीडियो में ये ईगल एक बच्चे पर हमला कर देता है और उससे उठा लेता है, लेकिन बच्चे की किस्मत अच्छी थी कि वो ईगल के पंजों से छूट गया। इस वीडियो में आप ईगल को देख सकते हैं कि वो कैसे इंसानों पर हमला कर रहा है। ज़्यादातर ये अफ्रीका में पाए जाते हैं। माहिरीन को इनके घोंसलों से खोपड़ियाँ मिली हैं। ये इतने ताकतवर हैं कि खोपड़ी को तोड़ सकते हैं। ईगल जंगली जानवरों के लिए बहुत खतरनाक है। नंबर 3, ऑस्ट्रिच। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा है। इसकी हाइट 10 से 16 फुट होती है। ये बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। ये वो वाहिद परिंदा है जो किक मारकर हलाक कर देता है। ये परिंदा साइज में बड़ा होने की वजह से उड़ नहीं सकता, लेकिन 70 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से भागता है। शुतुरमुर्ग का अंडा 1 किलो का होता है। ये परिंदा इंसान पर बहुत कम हमला आवर होता है, लेकिन अगर गुस्सा आ जाए तो छोड़ता नहीं। 2015 में शुतुरमुर्ग के हमले से 5 लोगों की डेथ हो गई। इनको अक्सर फार्म में रखा जाता है।
नंबर 2, म्यूट स्वैन। ये बहुत खूबसूरत सफ़ेद रंग का परिंदा है। ये साइज़ में बहुत बड़ा होता है। इसके विंग्स 2.5 मीटर हैं। ये परिंदा झीलों, तालाबों, दरियाओं में पाया जाता है। ये हर इंसान को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। इसका वज़न 13 किलोग्राम है। इसके विंग्स 8 फुट चौड़े होते हैं। इसके पर इतने हैवी होते हैं कि अपने परों से जानवरों की टांगें तोड़ देता है। स्वैन ने कई कुत्तों को जान से मार दिया। बच्चों को इस परिंदे से दूर रखना चाहिए। ये अपनी मोटी चोंच से बच्चों को जख्मी कर देते हैं। नंबर 1, कैसोवरी। ये परिंदा ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ये शुतुरमुर्ग के बाद दूसरा बड़ा परिंदा है। ये परिंदा फ्लाई भी कर सकता है। ये अपने शिकार को पंजे से हासिल करता है। ये हवा में 7 फुट तक जंप लगा सकता है। अप्रैल 2019 में फ्लोरिडा में एक किसान पर हमला कर दिया और इसके हमले से फार्मर की डेथ हो गई। ये हकीकत में बहुत ही खतरनाक है। इसका वजन 80 से 85 किलोग्राम है। कैसोवरी के 3 पंजे हैं। इसके पंजों की लंबाई 5 इंच है। कैसोवरी की हाइट 5 फुट है। सब्सक्राइब करें इंडोमिनेट वर्ल्ड को। मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बेल के आइकन को भी प्रेस करें।